गंजाम जिला आसिका ब्लॉक रे ओडिशा विधानसभा गृह कमिटीर गस्त कार्यक्रम कमिटी सदस्य माने विजु पट्टनायक छक लक्ष्मी बजार टीपीसरा नाल जबरदखल विनायक बजार खमानाल ऋषिकुलिया बादा नदी हाई लेवल ब्रिज मांटापड़ा डैम काईफुलिया जलसेचन प्रकल्प काम परिदर्शन कर समय पाटेलीगुड़ा ग्रामर महिला माने कही नदी बाली चोरा चालाण हुई गभीर हो जाइछि एवं किछि महिला को भत्ता 3 मास हला मिलना ही। विधानसभा गृह कमिटी पहुंची हास्का पाटलीगुड़ा जो ऋषिकुल्य नदी एवं बड़ नदी दुई नदी को लेकर गोटे डैम हेबार अच्छी आ निश्चित भाव में ये अंचल रे जो भाया पानी समस्या अच्छी ये नदी है निश्चित भाव में पानी वाटर लेवल बढ़ब वाटर सोर्स हेले हास्का अंचल बासिंदा समस्ते खुशी रे रहबे एवं आसिका पौर हॉल रे जिलापाल एसपी एवं जिला स्तरीय अधिकारी मानक सह आलोचना मध्य होइछि। उक्त समय गणमाध्यम प्रतिनिधि मानक सभागृह रे रहिबाकू गंजम जिलापाल मना करथिले आ शेष रे खंबेश्वरी मंदिर परिदर्शन होइतला। 97 ना केते 100 crores गोटे अच्छी 103 crores अच्छी गोटे कोटा बाईपास दीटा को टेंडर ऑलरेडी फ्लोट होत हम ए टेंडर होगा कि कम आरंभ हम टीपीसर नालर मध्य स्थायी समाधान करा जीवो सर। हाँ 23 कोटी टंका 27 कोटी टंका दिखाई अच्छी ये दीटा घर जो एनक्रोचमेंट कर देइचंती ए दीटा घर को हटेला क्षणी ये काम चलो ठीक हम आस्कावासी किसी असुविधा हेनी आराम पानी जीव आम देखु आज विधानसभा हाउस कमिटी मान्यवर सदस्यगण आज गंजाम जिला गस्तर आसचंती एवं खास करके आस्का अंचल रे चलतिबा विभिन्न उन्नयनमूलक कार्य गुड़ाक से निजे फील्ड को जाकि स्पॉट विजिट करिसेंती एवं जिला प्रशासन एवं विभागीय अधिकारी मानकु तांकर दिग्दर्शन केमती समय सीमा भितर प्रकल्प गुड़ाक आम लोकार्पण करिपारिबा एवं लोकंकर सेवारे से गुड़ाक आसी पारिबो। आसिकारु शक्ति प्रसाद करंक रिपोर्ट प्रतिदिन।